بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد گزشتہ سبق میں ہم نے علم کی قسمیں اور ان کی تعریفات کو سمجھا تھا. گزشتہ سبق میں ہم نے پڑھا تھا کہ علم کی دو قسمیں ہیں، تصور اور تصدیق. تصدیق اس بات کا علم ہے کہ فلاں چیز ہے اور فلاں چیز نہیں ہے. مختصر لفظوں میں تصدیق اسے کہتے ہیں جس میں حکم ہو. حکم کی وضاحت بھی ہم نے گزشتہ سبق میں سمجھ لی. اور تصور اس کو کہتے ہیں جو تصدیق جیسا نہ ہو، یعنی اس میں حکم نہ ہو. یہ ہو گیا گزشتہ سبق کا مختصر سا خلاصہ. آج کے سبق میں ہم تصور اور تصدیق ان دونوں کی قسموں کو سمجھیں گے انشاءاللہ العزیز. چنانچہ جیسا کہ آپ نقشے میں دیکھ رہے ہیں کہ علم کی اولاً دو قسمیں، تصدیق اور تصور، اور پھر تصدیق اور تصور، ان دونوں کی دو دو قسمیں ہیں. تصدیق کی بھی دو قسمیں ہیں، تصدیق نظری، تصدیق بدیہی، اور تصور کی بھی دو قسمیں ہیں، تصور نظری اور تصور بدیہی. اس معنی کر کل چار قسمیں ہو گئیں. ایک تصدیق نظری، دو تصدیق بدیہی، تین تصور نظری، اور چار تصور بدیہی. آئیے ایک ایک کی تعریف سمجھتے چلتے ہیں. تصدیق نظری کسے کہتے ہیں؟ گزشتہ سبق میں ہم نے پڑھا تھا کہ تصدیق نظری وہ تصدیق ہے جس کے لیے دلیل کی ضرورت ہو، ایسا حکم جس کو ثابت کرنے کے لیے ہمیں دلیل دینے کی ضرورت پڑے، دلیل دیے بغیر وہ چیز سمجھ میں نہ آئے. جیسے اللہ رب العالمین ایک ذات پاک ہے. مختصر لفظوں میں اللہ ایک ہے. اس اللہ ایک ہے کے کو ثابت کرنے کے لیے، سمجھانے کے لیے ہمیں مختلف قسم کی دلیلوں کی ضرورت پڑتی ہے. ورنہ دنیا میں بہت سارے لوگ آپ کو ایسے ملیں گے جو اللہ کی وحدانیت کو تسلیم نہیں کرتے، بلکہ اللہ کے ساتھ مختلف معبودوں کی عبادت کرتے ہیں. مزید مثالیں ہم آگے سمجھنے کی کوشش کریں گے. تصدیق کی دوسری قسم تصدیق بدیہی وہ تصدیق ہے جس کے لیے دلیل کی ضرورت نہ ہو. پہلی ہی مرتبہ جب انسان اس کو سنے تو اس کو سمجھ میں آ جائے، اور اس کو سمجھانے کے لیے کسی دلیل کی، کسی حجت کی ضرورت نہ پڑتی ہو. جیسے دو چار کا آدھا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ چار کو ہم دو حصوں میں تقسیم کریں گے تو ایک حصہ جو ہوگا وہ دو ہوگا، اور دوسرا حصہ جو ہوگا وہ بھی دو ہوگا، اور ایک چار کا چوتھائی ہے. یہ بھی بدیہی چیز ہے کہ جب ہم چار کو چار حصوں میں تقسیم کریں گے تو ہر ایک حصے میں ایک آئے گا، اس لیے کہتے ہیں کہ ایک چار کا چوتھائی ہے. اب آئیے تصدیق نظری اور تصدیق بدیہی کی اور مختلف مثالیں دیکھتے ہیں جہاں پر ہمیں کہیں کچھ ثابت کرنے کے لیے دلیل کی ضرورت پڑے گی، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے لیے دلیل کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ خود بخود سمجھ میں آ جاتی ہیں، کوئی عقل مند اور کوئی دانش مند اس کا انکار نہیں کر سکتا. پہلی مثال ہے لا الہ الا اللہ. یہ وہی ہے جو گزشتہ میں ہم نے سمجھا، اللہ رب العالمین ایک ذات پاک ہے، عبادت کے لائق.
मस्जूद बनाने के लायक, माबूद बनाने के लायक सिर्फ़ एक ही ज़ात है, ये तस्दीक है। और इस तस्दीक को समझाने के लिए हमें दलील की ज़रूरत पड़ेगी। मालूम हुआ कि ये तस्दीक नज़री है। मुहम्मदुन रसूलुल्लाही, मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ पर मुहम्मद के लिए अल्लाह के रसूल होने का हुक्म लगाया गया है। ज़ाहिर है कि इसके लिए भी हमें दलील देने की ज़रूरत पड़ेगी कि मुहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। इसी तरीके से एक और मिसाल है मुहम्मद ख़ातमुन्नबियीन के, मुहम्मद ख़ातमुन्नबियीन हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ख़त्म नबूवत, नबूवत का सिलसिला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आकर के ख़त्म हो गया है। ये भी हमें दलील के ज़रिए से साबित करने की ज़रूरत पड़ेगी, वरना बहुत सारे लोग आज भी ऐसे मिलते हैं जो ये कहते हैं कि नबूवत का सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ। इलाहुकुम इलाहु वाहिद, तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है। ये भी मिसाल पहले ही की मिसाल की तरह से है। इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के यहाँ मुअतबर, अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल जो दीन है वो दीन इस्लाम है। अब इस्लाम के अलावा कोई भी दीन काबिल कबूल नहीं होगा, इंदल्लाह मकबूल नहीं होगा। ये भी एक ऐसी तस्दीक है जिसके लिए हमें दलील की ज़रूरत पड़ेगी, वरना हर मजहब वाला अपने आप को मजहब हक पर समझता है और दूसरों को मजहब बातिल पर समझता है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, ये एक ऐसी तस्दीक है और ये एक ऐसी हकीकत है कि जिसका इनकार आज तक किसी ने नहीं किया। हर वो शख्स जो दुनिया में आता है वो जानता है कि मुझे इस दुनिया से जाना है, मौत तारी होने वाली है। हर चीज़ का इनकार किया गया, लेकिन मौत एक ऐसी हकीकत है कि जिसका इनकार किसी भी शख्स ने नहीं किया। मालूम हुआ कि ये तस्दीक बदीही है। अस्समाउ फौकना, आसमान हमारे ऊपर है, वल अर्दु तहतना, ज़मीन हमारे नीचे है। ये बदीही चीज़ें हैं, इनको समझाने के लिए किसी दलील और किसी किस्म की हुज्जत की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये हो गई तस्दीक नज़री और तस्दीक बदीही। आइए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तसव्वुर नज़री की तारीफ। तसव्वुर नज़री वो तसव्वुर है जिसके लिए तारीफ़ की ज़रूरत हो, यानी जो पहचान करवाए बग़ैर समझ में न आए, जैसे इस्म, फ़ैल, हर्फ, मारब, मबनी, ख़ास, आम, मुश्तरक, मुअव्वल वग़ैरह। ये वो चीज़ें हैं, इसके दरमियान कोई हुक्म नहीं है। गुज़िश्ता सबक में हमने पढ़ा था कि मुफ़रदात जो हैं वो तसव्वुर शुमार होते हैं, इसलिए कि उनके ऊपर मुस्बत मनफी किसी किस्म का कोई हुक्म नहीं लगाया गया। इस्म एक मुफ़रद कलिमा है, फ़ैल एक मुफ़रद है, हर्फ एक मुफ़रद है, मुअरब, मबनी, ख़ास, आम, मुश्तरक, मुअव्वल, ये सब मुफ़रदात हैं, इसलिए इन्हें तसव्वुर कहते हैं, तस्दीक नहीं कहते। और चूंकि ये तारीफ किए बग़ैर, पहचान कराए बग़ैर समझ में नहीं आते, तारीफ करनी पड़ती है। जब हम अरबी अव्वल में दाखिल हुए थे उस वक्त हम नहीं जानते थे कि इसमें फ़ैल, हर्फ, मुअरब, मबनी क्या चीज़ है। हमें हमारे असातिज़ा ने मेहनतों के साथ, महब्बतों और शफ़क़तों के साथ में पहचान करवाई कि इस चीज़ को इस्म कहा जाता है, ये हो तो फ़ैल होते फ़ैल कहते हैं, इस चीज़ को हर्फ कहते हैं, ऐसा हो तो मुअरब होता है, ऐसा हो तो मबनी होता है। तब जाकर के हमें समझ में आया कि इस्म ये है, फ़ैल ये है और हर्फ ये है। मालूम हुआ कि इस्म, फ़ैल, हर्फ, मुअरब, मबनी, ये सब नज़री हैं। इनको समझाने के लिए, इनको बतलाने के लिए तारीफ़ की ज़रूरत पड़ती है। और अभी हम उसूल शाशी शुरू करने वाले हैं। उसूल शाशी के अंदर ये इस्तिलाहात आवेंगी, ख़ास, आम, मुश्तरक, मुअव्वल। ज़ाहिर सी बात है कि अभी हम नहीं जानते कि ख़ास क्या चीज़ है, आम क्या चीज़ है, मुश्तरक क्या चीज़ है, मुअव्वल क्या चीज़ है। हमारे उस्ताज उसकी तारीफ़ करेंगे, पहचान करवाएंगे कि ये ख़ास है,
ये आम है, ये मुश्तरक है, ये मुअव्वल है, तब जाकर के वो बात हमारी समझ में आएगी। इसलिए इसको कहते हैं तसव्वुर नज़री। तसव्वुर की दूसरी किस्म है तसव्वुर बदीही। तसव्वुर बदीही वो तसव्वुर है जिसके लिए तारीफ़ की ज़रूरत ना हो। इंसान सुनते ही या महसूस करते ही फौरन उसको समझ लेता है, यानी पहचान कराए बग़ैर समझ में आ जाए। जैसे सर्दी, गर्मी वगैरह, सर्दी का एहसास, गर्मी का एहसास, मीठे फीके और तीखेपन का एहसास, इसके लिए तारीफ़ की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसके लिए समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बल्कि ये हर इंसान ख़ुद समझ लेता है कि ये गर्म है, ये ठंडा है, ये सर्दी है, ये गर्मी है, ये तीखा है, ये फीका है वगैरह। आइए तसव्वुर और तारीफ़ की मज़ीद कुछ मिसालें समझ लेते हैं। कुछ तो पीछे गुजर गईं। इस्म फ़ैल हरफ मारब मबनी। इस्लाम, इस्लाम का तारुफ करवाना पड़ता है, समझाना पड़ता है कि इस्लाम क्या चीज़ है। मालूम हुआ कि इस्लाम एक तसव्वुर है और तसव्वुर नज़री है। अज़ाब कब्र, कब्र में होने वाला अज़ाब, ये तसव्वुर नज़री है, इसलिए कि इसकी भी तारीफ़ करवानी पड़ती है, समझाना पड़ता है। पुल सिरात, ये भी समझाना पड़ता है कि पुल सिरात क्या चीज़ है, उसकी तारीफ़ करनी पड़ती है। हौज़े कौसर, समझाना पड़ता है कि हौज़े कौसर क्या चीज़ है, तारीफ़ करनी पड़ती है। और आगे की दो इस्तिलाहात क़ुदूरी शरीफ में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम पढ़ेंगे और वहाँ इसको समझेंगे कि ये इकाला और मुराबहा वग़ैरह क्या चीज़ है। ये वो तसव्वुरात हैं जिन तसव्वुरात की हमें तारीफ़ करवानी पड़ती है, पहचान करवानी पड़ती है, तब जाकर के वो समझ में आते हैं, वरना ये समझ में आते नहीं हैं। अब एक फ़ायदा आखिर में और समझ लें कि जो तसव्वुरात और तस्दीकात नज़री हैं, हमने अभी पढ़ा और सुना कि जब हम अरबी अव्वल में आए थे उस वक्त में हम इस्म फ़ैल हर्फ मारब मबनी ये चीज़ें नहीं जानते थे, तब वो हमारे लिए नज़री थीं, तसव्वुरात नज़री थे। जब उस्ताद ने पहचान करवाई, उस्ताद ने हमें समझाया, उसकी मश्क करवाई, मुख्तलिफ मिसालों से हमारे जहन में उसको बिठाया, आज जब हमारे सामने इस्म का तस्करा किया जाए, सिर्फ इस्म बोला जाए, तो बग़ैर तारीफ़ किए हम समझ लेते हैं। आज जब हमारे सामने फ़ैल का तस्करा किया जाए, फ़ैल का लफ्ज़ बोला जाए, तो हम बग़ैर तारीफ़ किए उसको समझ लेते हैं। तो अरबी अव्वल में जब आए थे उस वक्त में वो नज़री था, आज वो हमारे लिए बदीही बन चुका। तो मालूम हुआ कि जो तसव्वुरात और जो तस्दीकात नज़री थीं, जब हमने उसको जान लिया, उसकी तारीफ़ हमारे सामने हो गई, उसके लिए दलाइल हमारे सामने कायम हो गए और वाज़ह हो गया कि ये चीज़ है और ये चीज़ है, अब वो नज़री नज़री नहीं रहा, बल्कि वो अब बदीही बन गया। जो तसव्वुरात और तस्दीकात नज़री हैं, वो जब मालूम हो जाएं और मालूम हो जाने के बाद उनकी तारीफ़ और दलील की ज़रूरत न रहे, तो वो बदीही हो जाते हैं। फ़ायदा नंबर दो, हर फ़न की इस्तिलाहात अहले फ़न के नज़दीक बदीही होती हैं। नहवियों के यहाँ इस्म फ़ैल हर्फ मारब मबनी बदीही है, हमें तारीफ़ की ज़रूरत पड़ सकती है, वो अहले फ़न हैं, उनके लिए वो बदीही है। उसूलियीन के यहाँ ख़ास, आम, मुश्तरक, मुअव्वल बदीही हैं, हमारे लिए तारीफ़ की ज़रूरत हो सकती है और हमारे लिए वो पहले नज़री हैं, बाद में बदीही बनेंगे, उनके लिए वो बदीही हैं। फ़ुकहा के यहाँ तहारत, सलात, ज़कात, तयम्मुम, हज, बैअ, निकाह, तलाक़, इकाला, मुराबहा, ये सारी की सारी चीज़ें बदीही हैं, हमारे लिए वो नज़री हो सकती हैं, लेकिन वो अहले फ़न हैं, उनके यहाँ वो चीज़ बदीही है। फ़ायदा नंबर तीन, किसी भी चीज़ के बदीही और नज़री होने का ताल्लुक हमारी अपनी ज़ात से है, उस शय के साथ नहीं है। इस्म, फ़ैल, हर्फ, ये चीज़ें न नज़री हैं न बदीही हैं। मैं नहीं जानता, मेरे लिए वो नज़री हैं, आप जानते हैं, आपके लिए वो बदीही है। गोया के नज़री और बदीही होने का असल ताल्लुक जो है वो इंसान के साथ है, मुखातब के साथ है, चीज़ों के साथ उसके नज़री और बदीही होने का ताल्लुक नहीं है। बदीही और नज़री होने का ताल्लुक नफ्से शय से नहीं बल्कि इंसान से है। एक ही चीज़ नज़री और बदीही हो सकती है, मेरे लिए वो नज़री है,
आपके लिए वो बदीही है, आपके लिए वो नज़री है और मेरे लिए वो बदीही है, ऐसा मुमकिन है गोया के नज़री और बदीही होना ये शय से ताल्लुक़ नहीं रखता बल्कि इंसान के साथ ताल्लुक़ रखता है। अल्लाह तबारक व ताला बेहतर समझने और समझने के साथ साथ उसको इस्तेमाल करने और मकसद में कामयाबी अता फ़रमाए। व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी गिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाईन।